सब्सक्राइब कीजिए नामदेव एकेडमी यूट्यूब चैनल को और साथ में दबाइए घंटी के निशान को लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। हेलो, वेलकम टू नामदेव एकेडमी। आप सबका स्वागत है। आज हम करते हैं कि रेलवे जनरल साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का सेट नंबर 4। ठीक है, तो हम क्या करते हैं कि हमारे सेट्स में क्या होता है कि हम एक क्वेश्चन के 4 ऑप्शंस को भी समझते हैं, अच्छे से याद नहीं करते, समझते हैं। इस तरीके से हमारे एक क्वेश्चन पे 4 ऑप्शन भी क्लियर हो जाते हैं। अगर आपने हमारी वीडियो अभी तक पीछे के 4 नहीं देखे तो अभी देख लीजिए, क्योंकि 30 क्वेश्चन के साथ में 120 क्वेश्चन के कंसेप्ट क्लियर होते हैं। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। देखो, हमारा पहला क्वेश्चन है, यदि एक तरंग की आवृत्ति बढ़ती है तो इसकी तरंग दैर्ध्य पर क्या असर पड़ेगा। देखो, तरंग को बोलते हैं हम इंग्लिश में वेव बोलते हैं, आवृत्ति को बोलते हैं फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, और तरंग दैर्ध्य को इंग्लिश में बोलते हैं वेवलेंथ। ठीक है, ये अपना क्वेश्चन है। तो इसमें कह रहा है कि कोई भी वेव है उसकी फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ में किस तरीके से क्या रिलेशन होता है। देखो, एक फॉर्मूला होता है, लैम्डा इक्वल होता है v बाई एफ, या हम कहें तो लैम्डा प्रोपोर्शनल होता है 1/f के। ठीक है, ये एक रिलेशन होता है। लैम्डा क्या है, ये तो है तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ। ठीक है, v क्या है, वेव की वेलोसिटी है, वेग, और f क्या है, वेव इसकी फ्रीक्वेंसी, जिसको बोलते हैं हम आवृत्ति। अब देखो, ये एक दूसरे के साथ में अपोजिट में समानुपाती है। ठीक है, अगर इसका मतलब है कि अगर f बढ़ती है तो लैम्डा क्या होगा, कम होएगा, या f कम होता है तो लैम्डा बढ़ेगा। तो अपने को क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है। अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है तो इसकी तरंग दैर्ध्य क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, यह घट जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है। देखो, एक कोशिकीय जीव की मतलब है जिसके अंदर एक कोशिका पाई जाती है। केंद्रक अलग हो सकते हैं, बात हो रही है कोशिका की। ठीक है, तो इसका आंसर होगा अपने पास प्रोटोजोआ। ठीक है, प्रोटोजोआ होते हैं वो एक कोशिकीय होते हैं। अब देखो, हम बात करते हैं कि ये इनके और कौन कौन से ग्रुप हो सकते हैं। अगर एक तो एनिलिडा ग्रुप होता है, एक होता है आर्थ्रोपोडा, मोलस्का ग्रुप, इकाइनोडमेट्स, इस तरीके से ग्रुप होते हैं। एक ये एनेलिड्स हो गया, इकाइनोडमेट्स हो गया, और एंथ्रोपोडा हो गया। ठीक है, अगर इनमें बात करें तो एक कोशिकीय जीव हो गए प्रोटोजोआ। इनमें क्या होता है, मेनली जो संक्रमण होता है इनके कारण ये उत्पन्न होते हैं। जैसे मलेरिया की बीमारी होगी, संक्रमण के कारण होती है, तो प्रोटोजोआ उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, अगर इनके बाकी के उदाहरण देखें हम, इकाइनोडमेट्स है, इसके सभी जंतु समुद्री होते हैं। ठीक है, अगर हम इनके एग्जाम्पल्स की बात करें, एनिलिडा ग्रुप होता है, इसके अंदर आता है जोंक, केंचुआ जैसे जानवर। अगर बात करें आर्थ्रोपोडा की, तो इसमें जू, खटमल, मक्खी, इस तरीके से ये इस प्रकार के जानवर होते हैं। अगर मोलस्का ग्रुप की बात करें तो इसमें घोंगा जैसे जानवर, और इकाइनोडर्मेटा है, इसके अंदर जैसे मछली हो गई, ये खीरा हो गया, केकड़ा हो गया, मतलब कुल मिला के इसमें समुद्री जीव आते हैं। तो अपना आंसर इसमें क्या हो जाएगा, प्रोटोजोआ। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया। ऑप्शन दे रखे अपने पास, इयान फ्लेमिंग, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, स्टीफन हॉकिंग, और अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। देखो, स्टीफन हॉकिंग एक इंपॉर्टेंट पर्सन बनता है क्योंकि ये भौतिक शास्त्री थे, और इनका निधन अभी अभी हुआ है, 2018 में ही इनका निधन हुआ है। ठीक है, और इनकी एक बुक है द ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम नाम से, ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम, एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, देखो, बाद में इन्होंने क्या किया था, ब्रह्मांड के बारे में जानना, इन्होंने ब्रह्मांड का अध्ययन किया। ठीक है, अब बात करते, देखो, ग्राहम बेल का पता है, टेलीफोन का आविष्कार किया था ग्राहम बेल ने। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है, इन्होंने पेनिसिलिन का आविष्कार किया था। तो इयान फ्लेमिंग कौन है, ये एक ऑथर है बुक्स का, इंग्लिश ऑथर है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। तो अपना इसमें आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। ठीक है, अपना नेक्स्ट क्वेश्चन की थर्मोस्कोप का आविष्कार किसने किया। इसमें अपने को ऑप्शन दे रखा है, गैलीलियो, कोपर्निकस, आइजैक न्यूटन और जे केपलर। देखो, हमने पढ़ रखा है कि न्यूटन ने क्या किया था, ग्रहों की एक तो गति के नियम दिए थे, गति के नियम, गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया था, और दृश्य किरणों की खोज की थी। केपलर की बात करते हैं, ग्रहों की गति के नियम दिए थे,
कोपरनिकस ने सोलर सिस्टम खोजा था। तो गैलीलियो गैली ने क्या किया था, इसने थर्मोस्कोप का आविष्कार किया था। तो अपना आंसर हो जाएगा गैलीलियो गैली। ठीक है, अब देखो थर्मोस्कोप का आविष्कार हुआ था सन 1593 में, और कोपरनिकस ने सौरमंडल की खोज की थी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5। एक डेकालीटर कितना होता है? देखो डेकालीटर की बात हो रही है। डेकालीटर का मतलब होता है एक डेकालीटर, इसको हम बोलते हैं 10 लीटर के बराबर। ठीक है, 10 लीटर की वैल्यू हो गई एक डेकालीटर। अगर 100 लीटर है, 100 लीटर की वैल्यू हो जाती है एक हेक्टोलीटर। और मोस्टली अपन ने नाम सुना है गैलन का, तो 1 लीटर में कितना गैलन होता है? 1 लीटर में होता है 0.22 गैलन। ये भी एक इम्पोर्टेंट बनता है कि 1 लीटर में कितना गैलन होता है। ठीक है, तो पूछा डेकालीटर है, डेकालीटर में कितना होएगा? अपना आंसर हो जाएगा 10 लीटर। इसमें संख्या नहीं लिख रखी, तो इसका मतलब है इसमें है 10 लीटर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6। हमारे चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला पहला उपग्रह कौन सा था? चंद्रमा की बात हो रही है। देखो ऑप्शन दे रखे हैं लूना 3, 10, 9, अपोलो 11। हम देखो सबकी अलग अलग बात कहते हैं। लूना 10 है, इन्होंने क्या किया, सबसे पहले चक्कर लगाने वाला उपग्रह है। ये जो अपना क्वेश्चन है, चक्कर लगाने वाला पहला उपग्रह है किसका? चंद्रमा का। ध्यान देना, तो लूना 10 ये तो चक्कर लगाने वाला। बात करते हैं लूना 3 की, तो लूना 3 ने क्या किया था, चंद्रमा के मतलब सरफेस के, पृष्ठ के चित्र भेजे थे। ऐसे चित्र भेजे थे जो पृथ्वी से डायरेक्ट दिखाई नहीं देते। तो वो चित्र भेजने का काम किसने किया? लूना 3 ने, यानी इसने चित्र भेजे थे। लूना 10 ने क्या किया था? चक्कर लगाने वाला पहला उपग्रह। अगर बात करें लूना 9 की, तो ये क्या हुआ, चंद्रमा पे उतरने वाला सफलतापूर्वक चंद्रमा पे उतरने वाला उपग्रह कौन सा है? लूना 9। और अपोलो 11 की बात करें तो हमने सुना होगा पृथ्वी पर जो चांद पे, चंद्रमा पे कदम रखने वाला पहला कौन था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। ठीक है, और नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने जो कदम रखा था वो कहाँ से, किससे गए थे? वो थे अपोलो 11 से गए थे। ठीक है, और हमने देखो एक स्पुतनिक नाम सुना है, स्पुतनिक सेकंड। ये क्या था? अंतरिक्ष के अंदर जीवित कुत्ते को ले जाने वाला पहला उपग्रह है। और उस कुत्ते का नाम क्या था? लाइका नाम था। लाइका, जीवित कुत्ते को ले जाने वाला पहला उपग्रह स्पुतनिक सेकंड। नील आर्मस्ट्रॉन्ग थे जिन्होंने चंद्रमा पे कदम रखा था, वो था अपोलो 11। लूना 9 चंद्रमा की सरफेस पर उतरने वाला, लूना 10 चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला पहला, और लूना 3 है चित्र भेजने वाला। तो अपना आंसर हो जाएगा लूना 10। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7। प्राचीन काल के जानवरों, पौधों एवं वन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन है नर विज्ञान, पुरातत्व विज्ञान, जीवाश्म विज्ञान और औषध विज्ञान। देखो औषध विज्ञान का अपने को पता है कि फार्मालॉजी, फार्मेसी से समझते हैं हम। तो फार्मेसी का मतलब फार्माकोलॉजी, ये तो हो गया फार्माकोलॉजी। ठीक है, बात होती है नर विज्ञान, एंथ्रोपोलॉजी, नर यानी एंथ्रो। पुरातत्व विज्ञान आर्कियोलॉजी, और जीवाश्म विज्ञान को बोलते हैं पैलियोंटोलॉजी। देखो लॉजी आ रहा है, इसका मतलब अध्ययन, स्टडी से संबंधित है। अब बात करते हैं पैलियोंटोलॉजी क्या होती है। ये इसके अंदर जीवाश्म का अध्ययन करते हैं। किसका जीवाश्म? जो प्राचीन काल के अंदर जो भी जानवर थे, पेड़ पौधे थे, उनके जो अवशेष है या उनके जो चिन्ह है उनका अध्ययन करते हैं हम। बात करते हैं नर विज्ञान की, एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी के अंतर्गत हम जो विज्ञान की वह शाखा है ये, जिसके अंदर मनुष्य हो गया, उनके विकास हो गया है ना, मनुष्य का किस तरीके से विकास हुआ है, उनका क्या इतिहास रहा है, उसका अध्ययन करते हैं अपन नर विज्ञान एंथ्रोपोलॉजी के अंदर। फार्माकोलॉजी है, इसमें औषधियों का अध्ययन करते हैं। ठीक है, और आर्कियोलॉजी ये है पुरातत्व विज्ञान, इसमें जो भी अपने पुरातत्व संबंधी विज्ञान है, पुरातत्व संबंधी जो भी चीजें हैं, कुछ भी मिलता है खनन में, उनका अध्ययन करते हैं। तो अपना इसमें आंसर हो जाएगा प्राचीन काल के जानवरों के लिए किसका अध्ययन करेंगे अपन? पैलियोंटोलॉजी, ये अपना आंसर हो जाएगा। जीवों के अवशेषों का अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 8। किसे मार्स गैस कहा जाता है? तो मीथेन गैस है, उसको हम मार्स गैस कहते हैं। ठीक है, अब देखो ये तो अपना आंसर हो गया। अब बात करते हैं कि जो मीथेन है वो लगभग 80% होती है अवयवों में, प्राकृतिक गैस के अंदर। और जो सिगरेट लाइटर होता है, सिगरेट की लाइटर होती है, उसके अंदर हम किसका उपयोग करते हैं? उसमें करते हैं ब्यूटेन का। और जो सिलेंडर आते हैं इनमें किसका क्या भरी होती है?
गैस सिलेंडर में इसमें होती है जो ब्यूटेन और प्रोपेन, इनका मिश्रण होता है, ब्यूटेन और प्रोपेन का सिलेंडरों के अंदर। ठीक है, ब्यूटेन और प्रोपेन इनका मिश्रण होता है सिलेंडरों के अंदर, और ब्यूटेन होती है सिगरेट लाइटर के अंदर। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9। धमनियां रक्त का वहन करती है जो कि भरी होती है। धमनियों के अंदर क्या होता है, देखो ये अगर अपना हार्ट माने, ठीक है, हार्ट से बॉडी के अंदर, हार्ट से बॉडी के अंदर जो जाती है उनको तो बोलते हैं हम धमनियां, और जो बॉडी से हार्ट में आता है उनको बोलते हैं हम शिराएं। ठीक है, अब ये जो हार्ट से बॉडी में जा रही है ये रक्त वो लेके जाती है, रक्त शुद्ध रक्त, और उसमें क्या होता है ऑक्सीजन होता है, और ये जो बॉडी से हार्ट में जाती है उसमें होता है अशुद्ध रक्त होता है, और इनमें ऑक्सीजन विहीन यानी CO2 वगैरह होती है। अब देखो क्वेश्चन है धमनियां रक्त का वहन करती है जो कि भरी होती है। अब धमनियां जा रही है, रक्त से जा रही है बॉडी में, तो क्या भरा होता है इनमें, ऑक्सीजन, तो अपना आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10। पृथ्वी का आकार कैसा होता है, देखो पृथ्वी का आकार होता है एजे अपन बोलते हैं अंडाकार, चपटा, ओवल शेप में होती है, चपटा। ठीक है, मोस्टली चपटा गोल होता है इसका। ठीक है, मतलब ओवल शेप होगी। अब बात करते हैं, चपटा गोल नारंगी रंग का होता है। अगर ये बात करें तो पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है, पांचवा सबसे बड़ा ग्रह पृथ्वी का। ठीक है, और ये 23.1/2 डिग्री अक्ष पर झुकी होती है, और सौरमंडल का एक ऐसा ग्रह है पृथ्वी जिसके ऊपर जीवन संभव है। क्वेश्चन बनता है सौरमंडल का ऐसा कौन सा ग्रह है जिस पर जीवन संभव है, पृथ्वी। अब देखो पृथ्वी की एक जुड़वा बहन है, जुड़वा बहन वो है शुक्र। क्यों है शुक्र, क्योंकि जो पृथ्वी का आकार और जो शुक्र का आकार है वो लगभग समान सा है। ठीक है, और पृथ्वी को हम नीला ग्रह कहते हैं। नीला ग्रह क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर पानी होता है, जल की उपस्थिति के कारण इसे नीला ग्रह कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, और इसका पृथ्वी का जो एकमात्र उपग्रह है उसका नाम है चंद्रमा। पृथ्वी का एक ही उपग्रह जिसका नाम है चंद्रमा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11। मंगल ग्रह के कितने उपग्रह हैं, देखो अभी हमने देखा कि जो पृथ्वी है उसका एक ही उपग्रह था चंद्रमा। अगर मंगल ग्रह की बात करें हम, तो मंगल ग्रह पर कितने हो सकते हैं चंद्रमा। चंद्रमा का मतलब है यहाँ उपग्रह, चंद्रमा ये तो पृथ्वी के उपग्रह का नाम है, बल्कि यहाँ मंगल ग्रह के उपग्रह पूछे इसमें तो दो है, और नाम सुना होगा, एक तो फोबोस है, एक डिमोस है। ठीक है, और मंगल को हम क्या कहते हैं, लाल ग्रह भी कहते हैं। और लाल ग्रह क्यों कहते हैं, आयरन ऑक्साइड के कारण कहते हैं। पृथ्वी को हमने नीला कहा था पानी के कारण, इसको हम आयरन ऑक्साइड के कारण लाल कहेंगे। और जो सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है, सबसे बड़ा ज्वालामुखी जिसका नाम है ओलिपस मेसी, ओलिपस मेसी, वो कहाँ पे स्थित है, मंगल ग्रह पे ही स्थित है। ठीक है, और इसके तो दो हो गए, और सबसे अधिक किसके उपग्रह है, बृहस्पति के सबसे अधिक है, और पृथ्वी का ओनली एक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर अपना 12। हमारी आंखों में लेंस का क्या काम है, लेंस किस काम आता है अपने, मतलब लेंस का मतलब होता है जैसे कि कैमरे का लेंस नहीं होता क्या, जूम करते हैं हम, जूम आउट करते हैं, उसी प्रकार से अपनी आंखों में भी होता है लेंस, जिसको हम क्या करते हैं अपनी जो फोकस दूरी होती है उसको बदलने के काम आता है। ऑप्शन है आंखों को ढकने, मस्तिष्क की छवियों के संदेश भेजने, आंखों की फोकस दूरी को बदलना, चोट से आंखों की सुरक्षा करना। तो अपना इसमें आंसर क्या हो जाएगा, आंखों की फोकस दूरी को बदलना। जो फोकस दूरी होती है उसको बदलने के काम आता है लेंस। अब देखो हम बात करते हैं लेंस की, लेंस की जो क्षमता होती है मापते हैं वो अपन डायप्टर से मानते हैं, डायप्टर ये इसकी एक एसआई यूनिट है। ठीक है, लेंस दो प्रकार के होते हैं, एक तो उत्तल लेंस, एक अवतल लेंस। उत्तल तो कहाँ काम आता है और अवतल कहाँ काम आता है। देखो उत्तल की बात करें तो एक धनावेशित है, पॉजिटिव होता है, ये नेगेटिव होता है। अगर दो प्रकार के रोग होते हैं, एक तो होता है निकट दृष्टि दोष, एक होता है दूरदृष्टि दोष।
निकट दृष्टि को इंग्लिश में हम बोलते हैं मायोपिया, और दूरदृष्टि को हम इंग्लिश में बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया। हाइपरमेट्रोपिया। अब देखो, अगर किसी को मायोपिया है तो इसके लिए अवतल लेंस का काम में लिया जाता है, और किसी को दूरदृष्टि दोष है उसके निवारण के लिए उत्तल लेंस का काम में लिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। तो इसका आंसर हो गया अपना फोकस दूरी बदलने में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 13। सुनामी, इसे हार्बर वेव के नाम से भी जाना जाता है, कहाँ से आती है? क्वेश्चन ये कह रहा है कि सुनामी कहाँ से आती है। देखो, समुद्र के अंदर अगर भूकंप आता है तो उससे सुनामी उत्पन्न होती है, तो अपना आंसर हो जाएगा समुद्र के भीतर उत्पन्न सुनामी, भूकंप से। ठीक है, सुनामी। और मोस्टली सुनामी नाम कहाँ लेता है? जापान के अंदर भूकंप आते हैं ना, उनको बोलते हैं सुनामी। ठीक है, अब देखो, भूकंप का अध्ययन करते हैं हम सिस्मोलॉजी से। सिस्मोलॉजी, भूकंप का अध्ययन कहलाता है सिस्मोलॉजी। और जो काम में लिया जाता है, किससे मेजर करते हैं, हम नापते हैं सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ। और जो तीव्रता मापते हैं वो होते हैं रिएक्टर स्केल। रिएक्टर स्केल क्यों? क्योंकि इसका जो आविष्कार है वो चार्ल्स रिएक्टर ने किया था। चार्ल्स रिएक्टर ने 1935 में। इसलिए हम जो स्केल है उसको रिएक्टर स्केल कहते हैं। और जो भूकंप, शक्तिशाली भूकंप है 6.2, इससे अधिक तीव्रता 6.2 या इससे अधिक तीव्रता के भूकंप शक्तिशाली भूकंप की कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14। देखो, इस क्वेश्चन में कह रहे हैं कि डिफरेंट, इनसे जो भिन्न है उनका चुनाव करना है अपने को। एक तो हार्ड ड्राइव है, एक कीबोर्ड है, एक डिजिटल कैमरा है, एक कॉम्पैक्ट डिस्क सीडी। ठीक है, इनमें से चुनाव करना है। देखो, सीडी के अंदर भी हम स्टोर कर सकते हैं, हार्ड ड्राइव के अंदर भी स्टोरेज कर सकते हैं, कैमरा होता है डिजिटल कैमरा, उसके अंदर भी स्टोरेज होता है, लेकिन कीबोर्ड के अंदर स्टोरेज नहीं होता। कीबोर्ड क्या होता है? कंप्यूटर के अंदर इनपुट देने का काम करता है, एक इनपुट डिवाइस है ये, बाकी सब स्टोरेज डिवाइस है। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? कीबोर्ड। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15। हैकर से क्या तात्पर्य है? देखो, हैकर वो होता है जो अवैध तरीके से अपने कंप्यूटर से भी डाटा चुराता है, चाहे वो किसी सॉफ्टवेयर का यूज करे या कुछ और टेक्निक यूज करे। कुल मिला के कहने का मतलब है जो कि कंप्यूटर से डाटा को हैक करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सड़क किनारे फुटपाथ वाला, ये नहीं होगा। वह व्यक्ति जो डाटा तक अनधिकृत पहुंच प्राप्त करने के लिए कंप्यूटर का उपयोग करता है, ये हो गया। वह व्यक्ति जो केवल ऑनलाइन कंप्यूटर बेचता है, जरूरी नहीं बेचने वाला हैकर हो। वह जो फोन कॉल को रिकॉर्ड करता है, इसका भी कोई मतलब नहीं है। तो अपना आंसर हो जाएगा ये। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। किसी तत्व का परमाणु भार ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ उस तत्व के परमाणु भार की तुलना की जाती है? हमेशा परमाणु भार की तुलना करने के लिए या दूसरे तत्व का परमाणु भार ज्ञात करने के लिए हम ध्यान रखना हाइड्रोजन का ही काम में लेते हैं। और हाइड्रोजन को तत्व के रूप में किसने खोजा था? कैवेंडिश ने। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? इनमें कौन सा सही है? यानी 1 गीगाबाइट बराबर क्या होएगा? ठीक है, तो 1 गीगाबाइट बराबर होता है, हमेशा ध्यान रखना, 1024 MB। 1 गीगाबाइट को बोलते हैं एक गीगाबाइट। गीगाबाइट यानी जीबी। जीबी में कितना होता है? 1024 MB होता है। ठीक है, और 1 GB में ये हो गया MB। अगर बात करें 1 MB में क्या होता है? 1 MB की वैल्यू कितनी होती है? 1 MB में होता है 1024 KB। ठीक है, KB हो गई। देखो, सबसे बड़ी मोस्टली जो काम में लेते हैं अपन टेराबाइट काम में लेते हैं आजकल। TB मतलब जो मार्केट में अपन हार्ड डिस्क खरीदते हैं वो TB की इस रेंज में आती है। और 1 TB का मतलब होता है 1024 GB। ठीक है, और TB से भी बड़ा होता है 1 पेटाबाइट, लेकिन अभी तक शायद चलन में नहीं है पेटाबाइट। इसकी वैल्यू होती है 1024 TB। ठीक है, नेक्स्ट तो इसका आंसर हो गया 1024 MB। नेक्स्ट देखते हैं अपने क्वेश्चन 18। पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? पॉजिट्रॉन है इलेक्ट्रॉनों का प्रतिकण। तो अपना आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? थॉमसन ने। प्रोटॉन की रदरफोर्ड ने। न्यूट्रॉन की चैडविक ने। पॉजिट्रॉन की एंडरसन ने। ठीक है, तो पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? इलेक्ट्रॉन का। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19। पृथ्वी की आयु का आकलन किससे किया जाता है? देखो, कार्बन डेटिंग, यूरेनियम डेटिंग
इन दोनों में से कार्बन किसका काम आता है? जो जीवाश्म होते हैं, लकड़ी होगी या जीवाश्म हो गया, उनका निकालने के लिए हम काम में लेते हैं कार्बन डेटिंग, और यूरेनियम डेटिंग काम में लेते हैं हम पृथ्वी की आयु निकालने के लिए। तो अपना आंसर हो जाएगा यूरेनियम डेटिंग। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20। गामा किरणों की खोज किसने की? देखो, रदरफोर्ड, वोलार्ड, रोंटगेन, बेकुरेल। रदरफोर्ड है, इन्होंने प्रोटॉन की खोज की थी। वोलार्ड है, इन्होंने गामा किरणों की खोज की थी। रोंटगेन है, इन्होंने एक्स किरणों की खोज की थी। और हेनरी बेकुरेल है, इन्होंने रेडियो धर्मिता की खोज की थी। तो अपना आंसर हो जाएगा विलार्ड का। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21। जीवाश्म की आयु का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? अभी हमने देखा था रेडियो कार्बन डेटिंग विधि से हम करते हैं लकड़ी, जीवाश्म, उनका। तो आंसर हो जाएगा ये। यूरेनियम कहाँ में लेते हैं? पृथ्वी में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22। पोलोनियम की खोज किसने की? देखो, मैरी क्यूरी और उनके हस्बैंड थे पेरी क्यूरी, इन्होंने दोनों ने मिलकर अध्ययन किया था और इनकी खोज की थी। तो मैरी क्यूरी इसका आंसर हो जाएगा। रदरफोर्ड ने की थी प्रोटॉन की। हेनरी बेकुरेल ने उसकी रेडियो धर्मिता की। रोंटगेन है, इन्होंने एक्स किरणों की थी, और जिनको रोंटगेन रेज भी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23। अक्रिय गैस का श्रेय किसे प्राप्त है? देखो, प्रिस्टले, रैमजे, सिले, कैवेंडिश। कैवेंडिश थे, इन्होंने तो हाइड्रोजन को तत्व के रूप में कहा था। प्रिस्टले और सिले ने मिलकर ऑक्सीजन की खोज की थी। ठीक है, और रैमजे, इन्होंने अक्रिय गैस की खोज की थी। तो आंसर हो जाएगा रैमजे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। डायनामाइट बनाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? देखो, डायनामाइट का आविष्कार किया था अल्फ्रेड नोबेल ने, और इसके लिए ये नाइट्रोग्लिसरीन का यूज लिया जाता है। तो आंसर हो जाएगा नाइट्रोग्लिसरीन। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25। हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? देखो, हाइड्रोजन बम और परमाणु बम, इन दोनों में एक कन्फ्यूजन पैदा होता है कि हाइड्रोजन तो किसने किया, परमाणु बम किसने किया। तो टेलर साहब है, एडवर्ड टेलर, इन्होंने तो किया था हाइड्रोजन बम का। और जो ओपेनहीमर है, ओपेनहीमर, इन्होंने किया था परमाणु बम का। और एक नाभिकीय विखंडन, ये नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया है, ये प्रोसेस है नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया, ये किया था ओटो हॉर्न ने। इसका ओटो हॉर्न ने पता लगाया था। तो अब देखो, हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? यह आंसर हो जाएगा अपना एडवर्ड टेलर ने। सैमुअल क्वेन ने न्यूट्रॉन बम का किया था, न्यूट्रॉन। ये जो वर्नर वॉन ब्राउन है, ये एक रॉकेट इंजीनियर थे, उसकी तरह अपने अब्दुल कलाम जी की तरह मिसाइल मैन, रॉकेट इंजीनियर है वर्नर वॉन। और जो ओपेनहीमर है, ये ओपेनहीमर, इन्होंने किया था अपने परमाणु बम का आविष्कार। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आए है, एक्सप्लेनेशन समझ में आ रहा है, तो जरूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नेक्स्ट है परमाणु बम का विकास किसने किया था? देखो, परमाणु बम का विकास किया था ओपेनहीमर ने, और टेलर ने किया था हाइड्रोजन बम का। सैमुअल कोहेन ने किया था न्यूट्रॉन बम का। और जो वर्नर वॉन ब्राउन है, इन्होंने ये एक रॉकेट इंजीनियर थे। ठीक है, इस तरीके से हमारे 26 क्वेश्चन किए हमने, 4 ऑप्शन को क्लियर किए हमने। इस तरीके से हमने लगभग 104 क्वेश्चन के कंसेप्ट क्लियर किए आज। ठीक है, थैंक यू, बाय बाय। वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। थैंक यू।